हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं अपने कॉस्मिक बाइट सीरीज के 16 कीबोर्ड की। यहाँ मैं ओपन करता हूँ। तो क्या था, ये फुल मैकेनिकल कीबोर्ड है। मैंने सोचा कि इसको ऑर्डर करना चाहिए। हमारे पास का पहले से ही जेब्रोनिक का ट्रांसफार्मर था, तो वो सेमी मेम्ब्रेन वाला था। तो मुझे लगा कि थोड़ा सा अपनी गेमिंग स्किल को अच्छा करने के लिए और अलग ही बात होती है। दैट्स वाई मैंने इसको कॉस्मिक बाइट CVJ16 को परचेज़ किया अमेज़ोन से। तो ये फालतू का डब्बा फेंकते हुए एंड फर्स्ट इम्प्रेशन, लुक एट दिस कीबोर्ड। आप साउंड देख सकते हैं, सुन सकते हैं और देख सकते हो साउंड कितना सही है। नाइस। की का साउंड मुझे काफ़ी अच्छा लगा। ये जब इसका ट्रांसफर था, ये पंद्रह राउंड मैंने परचेज किया था माउस एंड कीबोर्ड कॉम्बो। नाउ अभी प्लग इन करते हैं इसको। इसका वेट काफ़ी हैवी था, ये वाला कॉस्मिक बाइट CVJ16 बहुत ही हैवी कीबोर्ड बोलूँगा मैं इसे, क्योंकि काफ़ी हैवी था ये। मान लो 800-900 ग्राम का था अराउंड। लुक एट द RGBs गाइस। RGBs काफ़ी ब्राइट है एंड इसमें आप खुद से अराउंड 12 जनरेट कर सकते हैं कलर्स एंड फुली RGB कंट्रोलेबल है, सब कुछ कंट्रोल कर सकते हो। डायनेमिक, look at the colors, especially the sound is very clicky. It's amazing. स्पेशली द मेरे को इसके कलर और इसका थीम काफ़ी पसंद आया। सारे अराउंड 12 इसमें सेव्ड हुक के थीम आते हैं और फिर हम इसको अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज भी कर सकते हैं इसके ऐप के थ्रू। लाइक फिर से अनदर वन, FN और IN इंसर्ट से आप इसका कलर चेंज कर सकते हो एंड FN डेल से कलर चेंज होगा, FN इंसर्ट से थीम चेंज होगा पूरा। अभी ले चलता हूँ मैं आपको अपनी की लैपटॉप की स्क्रीन पे। ये है इसका सॉफ्टवेयर, इसकी मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, कॉस्मिक बाइट CVJ16। तो यहाँ से आप इनकी पर की को कस्टमाइज़ कर सकते हो, पर की को अपने अकॉर्डिंग कलर दे सकते हो, पर की को सब कुछ कर सकते हो। ये क्या है, तब मैंने इसको यूज़ भी किया, तो इतना मैं ये रिव्यू अराउंड 5 या 6 डेज़ के बाद दे रहा हूँ। मैंने इसको पूरा यूज़ किया, करके देखा, कस्टमाइज़ करके देखा सारा। पर की अराउंड 5 आउट ऑफ 5 रेटिंग मेरी तरफ से। ओके लेट्स। तो गाइस, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर चैनल पर नए हैं तो। थैंक यू।